हेलो दोस्तों, बड़ों को नमस्ते और छोटों को हाई फाई। स्वागत है आप सबका और एक नए वीडियो में। पहले तो आप सबको दिल से थैंक यू पिछले वाले वीडियोस को इतना पसंद करने के लिए। अगर अभी तक आपने पिछले वाले वीडियोस नहीं देखे हैं तो लिंक विल बी देयर इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स बिलो। और आज हम जा रहे हैं लामासिंगी, जिसे आंध्रा का कश्मीर के नाम से भी जाना जाता है। बोला जाता है कि विंटर्स पे यहाँ स्नोफॉल भी देखा गया है। हालांकि लामासिंगी एक ट्राइबल विलेज है और यहाँ टूरिस्ट अट्रैक्शंस ज़्यादा कुछ है नहीं, लेकिन यहाँ के मौसम के वजह से दोस्तों के साथ नाइट आउट्स, कैंप फायर और क्वालिटी टाइम स्पेंड करने के लिए ये जगह काफ़ी फेमस हो गया है। वाइजैक से ये कुछ 120 किलोमीटर्स के दूरी पर है और लामासिंगी से 45 किलोमीटर्स दूर बहुत ही बढ़िया और फेमस कोथापली वाटरफॉल्स भी है, जिससे आज हम एक्सप्लोर करने वाले हैं। तो आइए चलते हैं।
थैंक यू फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही रखते हैं। और वीडियो को अगर आपने यहाँ तक देख लिया है तो ज़रूर वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मैं आपसे जल्द ही मिलता हूँ ऐसे ही और एक नए वीडियो में। अंटिल देन, डू टेक केयर ऑफ़ योरसेल्व्स, बी हैप्पी एंड स्टे ब्लेस्ड। बाय बाय।